نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ان شاء الله العزيز آج آپ کے سامنے 13ویں پارے کا خلاصہ پیش کیا جائے گا۔ 13ویں پارے کی ابتدا سورہ یوسف کے ساتھ ہی ہوتی ہے، سورہ یوسف شروع ہوتی ہے 12ویں پارے سے اور 13ویں پارے میں بھی وہ چلتی ہے۔ کل سورہ یوسف کا پہلا حصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا، جس میں یہاں تک بات آئی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل سے رہائی مل گئی۔ اب جب حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل سے رہائی ملی اور بادشاہ کو پتہ چلا کہ بڑے دانا آدمی ہیں، تو بادشاہ نے ان کو بلایا، ان کے ساتھ ایک میٹنگ رکھی اور ان کا ایک انٹرویو کیا۔ اور جب ان کا انٹرویو کیا تو اسے اندازہ ہوا کہ یہ تو بڑے ذہین آدمی ہیں، بڑے سمجھدار آدمی ہیں، تو ان کو میری کیبنٹ میں ہونا چاہیے۔ اور ان کو وہاں پہ اس نے ایک منسٹری کی آفر کر دی، وزارت کی آفر کر دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ جب یہ معاملہ ہوا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی اپنا ایک مطالبہ رکھا، اپنی ایک آفر رکھ دی اور فرمایا قال اجعلني على خزائن الارض۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو معلوم تھا کہ جو فائنینس منسٹری ہوتی ہے، وزارت خزانہ ہوتی ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کسی بھی ملک کے لیے، اور کہا جاتا ہے کہ پرائم منسٹر کے بعد سب سے امپورٹنٹ منسٹری یہی ہوتی ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ والی منسٹری مانگی۔ البتہ اس کے پیچھے منشا ان کا، ان کی جو انٹینشن تھی، وہ کوئی اسٹیٹس لینا اور کوئی انجوائمنٹ وہ نہیں تھی، بلکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ اس چیز کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، اس کی ان کے پاس اچھی صلاحیت ہے، اور وہ ہیں بھی دیانتدار، ظاہر اللہ کے نبی تھے، اور ان کو معلوم تھا کہ اس چیز کو ان سے بہتر کوئی اور نہیں جانتا یا نہیں کر سکتا۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ مجھے آپ یہ منسٹری دیجئے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ دیندار لوگوں کے لیے، علماء کے لیے سیاست میں جانا، گورنمنٹ میں جانا، یہ برا نہیں ہے، بلکہ اچھا ہے اگر انٹینشن یہ ہو کہ ان کے پاس صلاحیت ہے اور وہ منسٹریز لیں گے، عہدے لیں گے، اور ان کو بہتر طریقے سے استعمال کریں گے اپنے ملک کے لیے، اپنے قوم کے لیے، تو یہ ان کے لیے بہتر ہے، ان کو یہ کرنا چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ منسٹری مانگی اور بادشاہ نے ان کو یہ منسٹری دے دی۔ انہوں نے اس کو مینج شروع کرنا کیا، اور جیسا کہ وہاں پہ قحط آیا، مسائل ہوئے، تو اب ان کے بھائی بھی ان کے پاس آ گئے لینے کے لیے، غلہ وغیرہ لینے کے لیے۔ تو وہاں پہ پھر ظاہر ہے کہ وقت ہمارے پاس کم ہے، یہ لمبا واقعہ ہے کس طرح سے انہوں نے بھائیوں سے مکالمہ کیا اور ان کو کہا کہ بھائی گورنمنٹ کے پاس تو ساری معلومات ہوتی ہیں، آپ کا ایک بھائی ہے وہ پیچھے ہے، اس کو بھی لاؤ اگلی دفعہ، ورنہ پھر آپ کو غلہ نہیں ملے گا۔ وہ اپنے والد صاحب کے پاس گئے بھائی اور کہا کہ ہمارے دوسرے بھائی کو بھیجیں۔ پہلے والد صاحب کو تحفظات تھے کہ پہلے آپ نے جو یوسف کے ساتھ کیا، کہیں وہ آپ دوسرے بیٹے کے ساتھ بھی میرے تو نہیں کرنے والے۔ بہرحال جب بچوں نے بہت زیادہ ان کو یقین دہانی کروائی کہ ہم اس کو لے کے جائیں گے، اس کی حفاظت کریں گے، تو ساتھ انہوں نے بھیج دیا۔ اس طرف یوسف علیہ السلام اپنی ایک پلاننگ کر رہے تھے۔ جب بڑے بھائی اپنے دوسرے بھائی کو لے کے آئے یوسف علیہ السلام کے پاس، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اس بھائی کو بلایا اور اسے پوری بریفنگ دی، اسے کہا کہ آپ میرے بھائی ہیں، پریشان نہیں ہونا، میں نے آپ کو اپنے پاس رکھنا ہے اور میری ایک پلاننگ ہے۔ اور پھر جو بھائیوں کو ان کو سامان دیا، اس کے اندر اپنا ایک پیالہ رکھوا دیا، اور جب یہ جانے لگے تو اعلان کروایا کہ بھائی ہمارا پیالہ گم ہو گیا، وہ آپ لوگ لے گئے۔ بہرحال ان سے وہ بھائیوں نے کہا کہ ہمارے پاس نہیں ہے، اگر ہمارے پاس ہوا تو جس کے پاس نکلا اس کو آپ اپنے پاس رکھ لیجئے گا۔ جب تلاشی شروع ہوئی اور وہ اسی بھائی کے سامان سے نکلا، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو اپنے پاس رکھ لیا۔ اور اس کے بعد ان کے بھائی جب اپنے والد صاحب کے پاس گئے، انہیں سارا واقعہ سنایا، تو ایک دفعہ پھر پریشان ہوئے اور بہت زیادہ دکھی ہوئے، لیکن فرمایا کہ فصبر جمیل، اب ظاہر ہے کہ میں صبر سے ہی کام لوں گا، اور تو کوئی اس کا رستہ ہی نہیں ہے۔ بہرحال اس کے ساتھ ایک اہم چیز جو سمجھنے کی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اتنا زمانہ ہو گیا ہے اپنے والد صاحب سے بچھڑے ہوئے، اور ابھی دوسرا بیٹا بھی چلا گیا، لیکن حضرت یعقوب علیہ السلام نے ہمت نہیں ہاری، اللہ سے مایوس نہیں ہوئے، اور اب بھی کہہ رہے ہیں تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ وَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ۔ بیٹے کی واپسی کی اور دوسرے بیٹے کی واپسی کی اب بھی ان کو امید ہے، اللہ کی رحمت سے امید ہے۔ لوگ ان کو کہہ رہے ہیں قَالُوا تَاللَّهِ يُوسُفَ حَتَّى تَكُونَ حَرَضًا أَوْ تَكُونَ مِنَ الْهَالِكِينَ، کب تک آپ اپنے بچوں کو یاد کرتے رہیں گے؟ لیکن جواب دے رہے ہیں کہ قَالَ إِنَّمَا أَشْكُو بَثِّي وَحُزْنِي إِلَى اللَّهِ وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، میں اپنے غم اور اپنے دکھ کی شکایت اللہ سے ہی کر رہا ہوں، اور وہ جانتا ہے، آپ نہیں جانتے۔ بہرحال اس کے بعد یہ بچے ان کے دوبارہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گئے اور کہا کہ بھائی ہمیں کچھ غلہ وغلہ دیجیے، حالات ذرا ٹائٹ چل رہے ہیں۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام نے پھر ان کو کہا کہ کیا آپ کو یاد ہے کہ ما فعلتم بیوسف واخی اذن تم جاہلون، کیا آپ نے اپنے بھائی یوسف اور اس کے دوسرے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا؟ تب ان کو پتہ چلا اور کہنے لگے کہ قالوا انت یوسف، کیا آپ حضرت یوسف ہیں؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا قال انا یوسف وهذا اخی، میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی ہے۔ قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پہ احسان کیا ہے، اور وہ صبر کرنے والوں کے صبر کو اور نیکی کرنے والوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ بہرحال قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وان كنا لخاطئين، تب بھائیوں کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا اور ندامت کا اظہار کیا کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے، لیکن اپنے
बड़े भाई का यानी हजरत छोटे भाई का हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जरा ज़र्फ चेक कीजिए कि अब वो बादशाह हैं और जिन्होंने इनको कुएं में डाला था वो उनके सामने खड़े हैं। यानी कहा गया अब तुम्हें तुम्हारे किए की सजा मिलेगी, अब तो मेरे पास पावर है। फरमाया قال لا تثريب عليكم اليوم, बड़े लोग बड़े ज़र्फ के लोग वो ऐसे ही बदला देते हैं। फरमाया कि आज तुम पर कोई मलामत नहीं है, यग़फिर अल्लाह लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन, अल्लाह भी इंशाल्लाह तुम्हें माफ़ करेगा। और उसके बाद फरमाया कि इज़हबू बिकमीसी हाज़ा फ़अल्क़ूहु अला वजही अभी याती बसीरा, अभी या अति बसीरा, कि आप ये मेरी कमीज ले जाइए और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों पे डालिए, चेहरे पे डालिए, तो जो उनकी बिनाई चली गई है वो वापस आ जाएगी। उन्होंने ऐसे ही किया, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई वापस आ गई। उन्होंने आके फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने सारे खानदान को बुला लिया था अपने पास और अपने वालिद साहब को उन्होंने अपने अर्श के ऊपर बिठाया, तख्त के ऊपर बिठाया, और उनके भाई फिर उनके सामने सजदाए रेज हो गए। और चूंकि उस शरीयत में सजदाए ताजीमी की गुंजाइश थी तो उन्होंने सजदा किया। तब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया वकाल या अबी हाजा तअवील रुया मिन कबल, कि वो बचपन में मैंने जो ख्वाब देखा था कि 11 सितारे सूरज और चांद मुझे सजदा कर रहे थे, उसकी ताबीर ये थी। और इस तरह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया मुकम्मल होता है और आगे सूरह रात शुरू होती है। सूरह रात में अल्लाह ताला ने अपनी शान और अपनी निशानियों को बहुत तफसील के साथ जिक्र किया है। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा, बगैर सुतूनों के किस तरह से अल्लाह ताला ने आसमान को पैदा किया और उसने सूरज को चांद को पैदा किया, बागात को, फलों को पैदा किया, सारी चीज़ें अल्लाह ताला तफसील के साथ बयान फरमा रहे हैं अपनी निशानियों को। और उसके बाद फिर आगे चल के कुछ चीज़ें हैं जो ज़रा तफसील से समझने की हैं। उनमें से एक ये है कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अगरचे ये एक खास सूरत हाल के हवाले से है लेकिन इसका माना और मफहूम वो आम है। इसका मतलब तो यह है कि अल्लाह ताला किसी कौम की जो एक हालत होती है उस हालत को नहीं बदलते जब तक ये खुद अपनी हालत को और अपने मामलात को ना बदल ले। यानी अगर एक कौम अच्छी हालत में है, वो उरूज पे है, अल्लाह ताला उसे खाम खा जवाल की तरफ नहीं लेके जाते। हाँ, अगर ये वो खुद रास्ता इख्तियार कर लें, ऐसे कामों में पड़ जाएं जो जवाल की तरफ ले जाने वाले हैं, तो फिर ये अपने इस किया के नतीजे में जवाल की तरफ जाते हैं। इसी तरह इससे ये माना भी समझा जा सकता है कि अगर एक कौम जवाल में है, जिस तरह से भी मुस्लिम उम्मा पूरी दुनिया में है, तो अगर वो जवाल के असबाब का जायजा ले ले और उन असबाब को खत्म करे तो अल्लाह ताला उसे वापस उरूज देंगे। ऐसा नहीं होगा कि वो हाथ पे हाथ धरे मुंतदरी फरदा रहे और वो समझे कि हमारा ये जवाल का दौर खत्म हो जाएगा, हमें वापस उरूज मिल जाएगा। ऐसा नहीं होता, अल्लाह की ये सुन्नत नहीं है। इसके बाद आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं एक मिसाल के जरिए से कि लहू दावतुल हक, अल्लाह ताला को ही रवा है कि आप उससे मांगें, उससे दुआ मांगें। वल्लज़ीन यद्उन मिन दूनिही ला यस्तजीबून लहुम बिशैइन इल्ला कबासित कफ़ेही इलल माअ, उसके अलावा किसी को पुकारना, माबूदों को पुकारना, जो लोग पुकारते हैं वो उनके माबूद उनको जवाब नहीं देते। और अल्लाह ताला ने कहा कि मिसाल ऐसे ही है, एक आदमी हाथ पाँव पानी की तरफ ऐसे फैला ले और वो ये समझे कि उसका पानी अब खुद चल के उसके पास आएगा और वो पी लेगा, ऐसा नहीं होता, खुद मेहनत करनी पड़ती है। और बुतों की तरफ तो तवज्जो देना और उनसे उम्मीद रखना तो बिल्कुल ऐसे ही है कि आप सीधे बैठ जाए और कहें कि पानी आके आपके मुंह में जाएगा, तो ये ऐसा नहीं होने वाला। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि लिल्लज़ीन इस्तजाबु लिरब्बिहिम अल-हुस्ना, जो अल्लाह को पुकारते हैं तो अल्लाह ताला उनका जवाब देते हैं और फिर उनका उसको उनको बदला मिलता है, अच्छा ठिकाना मिलता है। वल्लज़ीन लम यस्तजीबू लहू लव अन्न लहुम मा फिल अर्दि जमीअन व मिस्लहु माहु लफ्तदौ बिहि, और जो अल्लाह को नहीं पुकारते यानी अल्लाह की दावत का या अल्लाह के हुक्म का नहीं मानते, उस पर ईमान नहीं लाते, तो जब क़यामत वाले दिन उन्हें जहन्नम में डाला जाएगा तो फिर क्या होगा? फिर ये होगा कि वो दुनिया में जो कुछ है ये सारा और ये चीज़ और भी वो चाहेंगे कि वो दे दे बदले में और उन्हें जहन्नम से छुटकारा मिल जाए, लेकिन ऐसा होने वाला फिर नहीं होगा। उलाइक लहुम सूउल हिसाब, इन लोगों का बड़ा ही बुरा हिसाब किताब होगा। फिर फरमाया कि अफ़मन यालमु अन्नमा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिकल हक़्क़ु कमन हुवा अअमा, के जिसको अल्लाह ताला की तरफ से हक बात पहुंच चुकी हो, उस पर हक बात नाजिल कर दी गई हो और वो उसको जानता हो, क्या वो ऐसे शख्स की तरह हो सकता है जो कि अंधा हो? यानी जिसके पास हिदायत है और वो उसको कबूल भी करता है, उस पर अमल पैरा है, वो उस शख्स की तरह नहीं हो सकता जिसके पास हिदायत नहीं है और वो अंधों की तरह है, दोनों में फ़र्क है। और फिर फरमाया आगे के जो अक़ल वाले होते हैं वही नसीहत हासिल करते हैं। और फरमाया वो कौन होते हैं? फरमाया कि अल्लज़ीन यूफून बिअहदिल्लाहि वला यनक़ुज़ून अल-मीसाक, वो ये वो लोग होते हैं जो अल्लाह के अहद को पूरा करते हैं, जो अल्लाह से अहद किया हुआ है और अहद को तोड़ते नहीं हैं। वल्लज़ीन यसिलून मा अमरल्लाहु बिही अन युसला,
कि जिन रिश्तों को अल्लाह ताला ने जोड़ने का हुक्म दिया है उनको जोड़ते हैं, सुलह रहमी करते हैं, क़त रहमी नहीं करते, रिश्तेदारों से तल्लुकात को नहीं तोड़ते बिला वजह। व यख्शाउन रब्बहुम, अल्लाह से डरते हैं, व यखाफून सूअल हिसाब, और वह इसे भी डरते हैं कि उनका बुरा हिसाब हो। आगे अल्लाह ताला ने और भी इनकी निशानियाँ बयान फरमाई हैं, जो कि सब्र करते हैं, अल्लाह की रजा चाहते हैं, अकामु सला नमाज कायम करते हैं, व अनफकु मिम्मा रज़क़नाहुम, और जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं, छुप कर भी और एलानिया भी। और आगे फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उनको कैसे बागात मिलेंगे, उसकी अल्लाह ने तफसील बयान फरमाई। और उसके बाद फिर उसका दूसरा जो रुख है दूसरे लोगों का, वो भी बयान फरमाया कि वल्लदीन यनकुदून अहदल्लाहि मिन बादि मीसाकिही, कि अल्लाह के अहद को जो तोड़ते हैं वो लोग कौन होते हैं। वयक्तौना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला वयुफ्सिदूना फिल अर्ध, और रिश्तों को तोड़ते हैं जिनको अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया होता है। फरमाया कि उलाइका लहुमुल लानतु वलहुम सूउद्दार, इन पर अल्लाह की लानत होती है, इनके लिए बुरा ठिकाना होगा। तो हमें हमेशा रिश्तों को जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए, रिश्तों को तोड़ने से बचना चाहिए, सुलह रहमी करनी चाहिए, क़त रहमी से हमें हमेशा एहतराज करना चाहिए। इसके बाद आगे सूरह इब्राहिम शुरू होती है, नाम से ही ज़ाहिर है कि वाज़ेह है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हालात और वाक़ियात हैं इसमें। और इसके शुरू में एक बड़ी अहम आयत है जिसको आमतौर पर आपने सुना भी होगा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वइज़ तअज़्ज़ना रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम शुक्र अदा करोगे, अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करोगे, अल्लाह उन नेमतों को और बढ़ाएगा, और अगर अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करोगे तो फिर याद रखो कि अल्लाह का अज़ाब बड़ा सख्त है। अब शुक्र क्या चीज़ है? एक तो यह है कि हमेशा हमारी ज़ुबान पर अल्लाह का शुक्र हो, हम हमेशा अल्लाह ताला की नेमतों पर गौर करें, अल्लाह की अताओं को देखें और हमेशा शुक्र अदा करते रहें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, हमारा कोई इस्तेहकाक नहीं था लेकिन तू ये सब कुछ हमें दे रहा है, ये हम शुक्र करें। और शुक्र का सही मफहूम और पूरा मफहूम यह है कि अल्लाह की जो नेमतें हमारे पास हैं हम उनको अल्लाह की मर्जी के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। जब ये करेंगे तो अल्लाह हमें नेमतें और ज्यादा देगा, नाशुक्री करेंगे तो अल्लाह ताला ये नेमतें जो दी हैं ये भी छीन लेगा। इसके बाद शैतान का एक मुकालमा है जो अहले नार से जहन्नम वालों से वो करेगा। वो क्या कहेगा? वकाल शैतानु लम्मा कुज़िया अल-अम्रु इन्नल्लाहा वअदकुम वअदल हक़्क़ ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي। वो कहेगा कि भाई एक वादा तो वो था जो मैंने तुमसे किया था, मैंने तुम्हें झूठी मूठी उम्मीदें दिलाई थी, बच जाओगे, कोई मसला नहीं है, अल्लाह माफ़ कर देगा, अभी जो दिल में आए करते रहो। और एक अल्लाह का वादा था कि भाई मेरा कहा मानो तो मैं तुम्हें जन्नत दूंगा, अगर मेरा कहा नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें जहन्नम में डालूंगा। तो शैतान कहेगा कि मैंने तो तुम्हें वैसे ही उम्मीदें दिलाई थी और झूठ मूठ की, लेकिन अल्लाह का वादा सच्चा था, अब तुमने मेरी बात मानी है तो मेरा तो कोई कसूर नहीं है, अब मुझे मलामत ना करो। फला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम, मैं तुम्हारा कोई जिम्मेदार नहीं हूं, अपने आप को मलामत करो, तुम्हें इख्तियार था कि अल्लाह की बात मानते मेरी बात ना मानते। तो हमें इस दुनिया में ही ये बात समझ लेनी चाहिए कि जो शैतान हमें आरजुएं दिलाता है, उम्मीदें दिलाता है, गुनाह की तरफ भेजता है और कहता है कोई बात नहीं करते रहो, ये शैतान हमारा हमदर्द नहीं है, ये हमें भटकाना चाहता है, ये हमें जहन्नम में ले जाना चाहता है। हमें आज इस चीज़ का एहसास करना चाहिए और अल्लाह की बात को हमें मानना चाहिए। इसके बाद अल्लाह ताला ने कलमा तौहीद की एक मिसाल दी है और इसी तरह से कुफ्र की भी एक मिसाल दी है। और दीन की कलमे की जो अल्लाह ताला ने मिसाल दी है, फरमाया कि ये एक ऐसे दरख्त की तरह है जिसकी जड़ें ज़मीन के अंदर हों और इसकी शाखें आसमान तक पहुंचती हों और वो अपने मानने वालों का या जो भी उसके पास हो उनको पूरा पूरा फल देता हो। ये है कलमा, ये है दीन, ये एक मजबूत चीज़ है, इसके जो असरात हैं, इसके जो फ़वाद हैं वो बहुत ज़्यादा हैं और ता हयात हैं हमेशा हमेशा के लिए। इसके मुकाबले में जो कुफ्र है और जो बेदीनी है उसकी मिसाल ऐसे ही ऐसे दरख्त की तरह है जिसकी कोई जड़ें भी ना हों और वो जब भी कोई हवा आए उसको उखाड़ के फेंक दे। तो हमें हमेशा कलमे के साथ, दीन के साथ मजबूती से जुड़े रहना चाहिए। अल्लाह ताला इसका अजर हमें दुनिया में भी देंगे और आखिरत में भी अल्लाह ताला हमें कामयाब फरमाएंगे। इसके बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मशहूर वाकया है, जो उन्होंने बैतुल्लाह की तामीर की और फिर उन्होंने जो दुआएं मांगी और कहा कि या अल्लाह तो इसकी को अमन वाली जगह बना, इसकी मईशत को तो दुरुस्त कर दे, इसके रहने वालों को खुशहाल फरमा दे। अल्लाह ताला ने वो दुआओं की कबूल फरमा ली थी और जिसके असरात आज तक जारी हैं कि वो दुनिया के लिए मर्जे हैसियत रखता है। खाना काबा, मक्का, तुल मुकर्रमा, सारी दुनिया से मुसलमान उसकी तरफ चल के आते हैं, अल्लाह ने सारी उसमें बरकतें रखी हैं, उसको अमन वाला भी बनाया है, दुनिया के फल भी वहाँ पे मौजूद हैं, मईशत भी उसके अल्लाह ताला ने दुरुस्त कर दी है। इसके साथ ही ये पारा ख़त्म होता है। अल्लाह ताला से दुआ है जो कुछ कहा अल्लाह ताला इसको समझने और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए, और इस कहने में जो कुछ गलती कोताही हो, कमी पेशी हुई हो, अल्लाह ताला वो भी माफ़ फरमा दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे।